हेलो फ्रेंड, आज की इस वीडियो में ऐसा प्रोजेक्ट बनाने वाले हैं जो कि आपको हमेशा काम में आने वाला है। तो फ्रेंड, इस प्रोजेक्ट से आप अपनी कितनी भी पुरानी चीजों को नया कर सकते हैं। तो फ्रेंड, इस समय आपको छोटे प्रोजेक्ट बनाकर दिखाया जा रहा है क्योंकि फ्रेंड हमने कल भी वीडियो अपलोड किया था और आज भी वीडियो अपलोड कर रहे हैं। तो फ्रेंड, अगर वीडियो थोड़ा लेट आती है तो आप समझ जाइएगा कि कोई बड़ा प्रोजेक्ट आने वाला है। तो फ्रेंड, वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा और अपने भाई को ऐसे ही सपोर्ट करते रहिए। तो फ्रेंड, वीडियो को इतनी मेहनत करते हैं हम लोग बनाने में, इसलिए वीडियो को एक तो लाइक कर दिया करिए और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें क्योंकि यहाँ पे आपको हमेशा नई नई वीडियो मिलती रहती है। तो फ्रेंड, चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड, अब हम इसकी टेस्टिंग करने वाले हैं। तो यहाँ पे देखिए, हम इसकी टेस्टिंग के लिए यहाँ पे देखिए हमने 12 वोल्ट बैटरी का यूज किया है। ये यूपीएस है, इसमें 12 वोल्ट बैटरी लगी हुई है। तो यहाँ पे अभी देखिएगा कितना अच्छे से वर्क करेगा। तो यहाँ पे देखिए तार थोड़ा ढीला है। तो यहाँ पे देखिए काफ़ी अच्छे से वर्क कर रहा है और देखिए काफ़ी ज़्यादा इसकी रफ्तार है। तो अभी आपको हम दिखाते हैं इसका काम। तो यहाँ पे देखिए हमने एक पेंट वाला डिब्बा कट किया है जिसमें पेंट लगा हुआ है। बहुत ही पुराना डिब्बा है, अभी देखिए कितना नया हो जाएगा। तो यहाँ पे देखिए इसको हम पहले इस तरह से यहाँ पे रफ करेंगे। तो
तो यहाँ पे देखिए लगाने के बाद ये अभी देखिए धीरे धीरे पूरा एकदम साफ़ हो जाएगा। तो इसी तरह से मैं अपने प्रोजेक्ट में यूज करता रहता हूँ। तो फ्रेंड हमने यहाँ पे एक सोल्डरिंग आयरन का वीडियो बनाया था, उसमें हमने टिन कनस्तर का यूज किया था, ऐसे एकदम पूरा साफ़ दिख रहा था। तो आप इस तरह से इसको बना सकते हैं, एकदम साफ़ कर सकते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं काफ़ी ज़्यादा एकदम साफ़ हो चुका है। और देखिए आप पीछे से भी इसको साफ़ कर सकते हैं। तो देखिए यहाँ पे साफ़ हो चुका है। तो फ्रेंड इस तरह से आप किसी भी चीज़ों में फिनिशिंग ला सकते हैं। तो फ्रेंड अगर आपके पास कोई भी पुरानी लोहे की चीज़ हो तो आप उसको एकदम साफ़ कर सकते हैं। आप साइकिल की रिन का भी जो कार्बन लगा होता है उसको छुड़ा कर एकदम साफ़ कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए आप एक ड्रिल मशीन का भी इससे काम कर सकते हैं और आप कटर का भी काम कर सकते हैं। दोनों आप काम एक ही में कर सकते हैं। तो फ्रेंड चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा।